हाय दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। आज हम बात करेंगे इस कफ सिरप के बारे में। ये आपको कफ बीट LH नाम से मिल जाएगी। ठीक है, आप इसे सूखी खांसी, बलगम के साथ खांसी आती है उसमें यूज़ कर सकते हैं और इससे आपको सांस में भी रिलीफ मिलेगी। तो एक बार यूज़ ज़रूर करें और यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से प्रिस्क्राइब कर लें ताकि इसके कोई नुकसान हो तो आपको डॉक्टर की देख रेख में अच्छे से अच्छी सूचना प्रदत्त हो सके।